दोस्तों ये है चटुचक मार्केट, बैंकॉक का सबसे बड़ा और सुप्रसिद्ध मार्केट। ये वाकई में बहुत विशाल है, काफ़ी व्यवस्थित तरीके से संचालित होता है। अगर आप भावताल करने में माहिर है तो ये जगह आपके लिए उपयुक्त है। हमें बताया गया है कि यहाँ का कोकोनट आइसक्रीम और फ्रूट सैलेड काफ़ी प्रसिद्ध है। मेरे साथ है मेरी सहयोगी झंकृति। आइए झंकृति से इस मार्केट के बारे में डिटेल से जानते हैं और इस विशाल मार्केट को जानने और समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों हमें कुछ दूरी पर कोकोनट आइसक्रीम और फ्रूट सलाद नज़र आ रहे हैं, तो हम उनका भी आनंद लेंगे और डिटेल्स आपको बताते हैं। हाय फ्रेंड्स, दिस इज झंकृति हियर एंड वी आर हियर एट चटुचक वीकेंड मार्केट बैंकॉक, अ प्लेस वेयर यू कैन लिटरली शॉप टिल यू ड्रॉप। Yeah, it's the largest market in Thailand, spread over 35 acres of land. Also known as JJ Market, it has more than 15,000 stalls, 11,000 odd vendors, divided into 27 sections. Well friends, to add on to some of the facts, around 200,000 people visit here on the weekends, of which almost 30% are foreigners. Well guys, when you shop here, you would agree with me that almost everything here is on sale, but that's not true. Here you won't find the best bargain rates. But if you have one weekend in Bangkok, definitely squeeze in a day trip to Chatuchak weekend market and you will not be disappointed. For the first timers though, conquering Chatuchak may seem like an impossible task, but don't worry, there is a system which will help you navigate your work through Chatuchak inside. One main walkway encircles the entire market and it branches off into a series of numbered alleyways called Soi 1, Soi 2, Soi 3 and so on. These alleyways are grouped into sections, with 27 sections in all. You'll find more than one category of goods contained in one section, another same category of goods will appear again in other sections. So in terms of locating your category of goods, this system is rather a little useless. But it will come in handy when you try to locate your area or your particular stall or where your exact location is on the Chatuchak market. Another way to find your way around Chatuchak is to find points of reference as you go along. The BTS and the MRT stations, I repeat, the BTS and the MRT stations, as well as the banks and the numbered entrance gates, are good points of location. As you will come across normally most of them at your turn corners. Then again, use a map to locate these references to friends. There are also many selections of the goods being offered over here at the Chatuchak market. They can almost be divided into 11 categories, like clothing, accessories, handicrafts, ceramics, furniture, home decor, food and beverage section, plants and gardening tools, art and gallery, pets and pet accessories, books, antiques, miscellaneous clothing, collectibles. Oh my god, I can just go on and on. But don't worry, you will definitely find the one that you are looking for. Well friends, while buying at Chatuchak, particularly the antiques, it is wise to exercise these few tips. Check your goods thoroughly and see whether there is any damage, as many vendors sell factory rejects over here. So for antiques, don't trust the vendor. When he tells you it is genuine, it's better to bring along an expert unless you are happy with what you're paying for. Chatuchak weekend market is the perfect place for bargain hunting. Although whatever you buy here is probably no longer the best deal you can find, so brush up your negotiation skills and be prepared to walk away with the deals falls to go your way. Well friends, one more tip for you. Actually practice a few runs, a practice runs, before you actually start buying. And the best tip, friendly attitude and a big smile on your face will help you secure the best possible deal here. So go ahead friends, happy shopping, enjoy. तो दोस्तों यह है बैंकॉक का फेमस, ये सिर्फ वीकेंड में लगता है और यहाँ मतलब अनगिनत से भी अगर ज़्यादा कोई शब्द हो उतनी शॉप्स हैं। छोटी छोटी गलियों में बहुत सारी सारी शॉप आपको नज़र आएगी। अक्सर हर
विदेशी मूल के लोग यहाँ ज़्यादा नज़र आ रहे हैं और बहुत सुंदर मार्केट है। कुछ में भाव होता है, कुछ में नहीं होता है। यहाँ के मैंगोज आप देख सकते हैं, यहाँ के मैंगो हैं और हर चीज़, जैसे कि यहाँ का जो चलन है, करेंसी है, वो बात है, बात के हिसाब से यहाँ पर ये किया जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ फूड को काट के मसाला में डाल के उन्होंने रखा है। प्राइस वेयर पाइनएप्पल प्राइस 40 बात ओके 40 ऑल इज 40 ओके तो 40 कोकोनट 40 और ये भी 40 पाइनएप्पल आप बनाना देख सकते हैं। और फ्रूट्स अच्छे हैं। वेज के लिए एक स्पेशलिटी जो है वो फूड की है, बाकी तो नॉन वेज काफ़ी बिकता है यहाँ पर। और बहुत ज़बरदस्त मार्केट है। आज बहुत हॉट है, शायद इनका सीज़न का गर्मी की वजह से काफ़ी उबताहट सी है वातावरण में, लेकिन फिर भी पब्लिक कम नहीं है। यहाँ हम देख सकते हैं हर एक चीज़ बहुत ही करीने से लगाई हुई है और शो भी बहुत अच्छा है, रेट भी अच्छे ही हैं। जितना यहाँ के बारे में सुना था, कहते हैं कि ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट मार्केट है, ये वर्ल्ड की, और ये बात सही भी लगती है क्योंकि अंदर अंदर इतनी गलियाँ हैं और हर एक गली में से एक और गली निकलती है। हाय, हर गली में से एक गली निकलती है और वो गली वापस कहीं और तीसरी गली में जाके मिल जाती है। मतलब कोई अंत नहीं है, कोई छोर नहीं है, इसको आप कह सकते हैं। हर चीज़ यहाँ पर, हर चीज़ अवेलेबल है। आप देख सकते हैं एक गली में से दूसरी, दूसरी में से तीसरी। मैं यहाँ पर ये टॉयलेट है यहाँ, वॉशरूम बहुत ही साफ। ये वीडियो हाँ दोस्तों, तो ये है कोकोनट आइसक्रीम, जैसा भी आपने देखा यहाँ का बहुत फेमस है। बहुत चटुकचक मार्केट के अंदर ये हम लोग हमारे हाथ में है कोकोनट। इसके अंदर इस तरह से ये कोकोनट के अंदर ये दिखा सकते हैं, इस तरह से इसमें आइसक्रीम डालते हैं, ये भी कोकोनट फ्लेवर है। और ये जितनी भी टॉपिंग्स है वो फ्री है, आपको चाहिए उस हिसाब से, तो जितनी भी टॉपिंग आप चाहिए उतनी ले सकते हैं। और ये सेल्फ सर्विस है, सिर्फ नारियल रूप में आइसक्रीम देंगे, ये आपको सर्विंग जो है जितनी चाहिए आप सेल्फ सर्विस पे ले सकते हैं। बढ़िया दोस्तों, यहाँ पर इस तरीके से फूड की पूरी स्लाइस मिलती है जो अलग अलग साइज में होती है,
इसमें मैंगो है, देख सकते हैं हम, पपीता है, पाइनएप्पल है, पेरू है, सबकी साइज भी बहुत है और टेस्ट भी शायद बहुत अच्छा होगा, बहुत हाइजेनिक और बहुत बढ़िया होता है। प्राइस मैंगो हाँ हाउ मच 40 ओके डन। देखते हैं इसका टेस्ट क्या है, ये क्या है, ये है मैंगो। तोतापुरी जैसा टेस्ट है इसका, ये पेरू है ओके पेरू बहुत मस्त है। तो दोस्तों यहाँ हम देख सकते हैं वायर केबल्स बहुत लगे हुए हैं, और ये मैंने खास तौर पे पताया में भी देखा, यहाँ पर भी देखिए बहुत, मतलब एक जाला कह सकते हैं आप, रोड की पता नहीं क्यों प्रशासन की कोई मजबूरी जरूर होगी कि इस तरीके से जाले वायर के केबल के भरपूर मात्रा में हर रोड पे आपको नजर आते हैं, लेकिन इतना जरूरी है कि सलीके से लगे हैं, मतलब कोई एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करते हुए एक पैरेलल लाइन पे पूरी अच्छे से चलते हैं। और यहाँ पर गर्मी है, यहाँ पर छाते की जैसे आप देख सकते हैं छाते की व्यवस्था है, लोग पानी लिक्विड अपने साथ कैरी कर रहे हैं। ये देखिए मैडम ने कैप पहनी, यहाँ के लोग कैप के बड़े शौकीन हैं, यहाँ पर कैप काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाती है, अच्छी नई नई डिजाइंस में मिल जाती हैं जो कैप लोग कैरी करते हैं। और पीने का पानी अपने साथ यहाँ ज़रूर लोगों के पास होता है। और हम देख सकते हैं प्लास्टिक बैग यहाँ पर बहुत अच्छी मात्रा में उपलब्ध है, यहाँ कोई बैन नहीं है शायद उनके पास, उसको व्यवस्था है रिसाइकलिंग की तो उनको परेशानी नहीं होती है। और हम देख सकते हैं आगे जाते हुए यहाँ पर एक मैडम जी व्हीलचेयर पे शायद कुछ सेल कर रहे हैं, पता करते हैं वो क्या है, व्हीलचेयर पे हैं और वो काफ़ी सेल कर रहे हैं। पीछे हम गर्मी बहुत है यहाँ पर, अच्छा ये लॉटरी की टिकट, मतलब यहाँ पर भी लोग लॉटरी खेलते हैं ये हमें नज़र आ रहा है, यहाँ लोग के शौकीन हैं। और ये फ्रूट जैसे हमने पीछे भी टेस्ट किया था, यहाँ की खास बात है दोस्तों यहाँ मसाला जो मिलता है फ्रूट्स के ऊपर, हमें अनुमान ये होता है कि वेज ही है ऐसा नहीं है। अगर आप उनसे, हमने उनसे डिटेल्स में बात की तो उन्होंने कहा था कि उसके अंदर नॉन वेज फिश से बना हुआ मसाला भी होता है, जो हमने उन्होंने हमें बोला कि नहीं अगर आप वेज, और पहली बात वो लोग वेज में समझते नहीं, उनके मतलब वेज मतलब क्या होता वही उनको नहीं पता है। तो अगर आप डिटेल उनको समझाए तो हमें जो चार पांच मसाला था उसमें से एक मसाला उन्होंने दिया, ये खा सकते। और दोस्तों ये मार्च का महीना है, आज 23 तारीख है, और हम देख सकते हैं यहाँ गर्मी बहुत है, लेकिन फिर भी गर्मी होने के बावजूद लोगों में उत्साह है, और लोग इतनी भीड़ होने के बावजूद, आप यहाँ तो फिर बड़ा रोड है लेकिन अंदर गलियों में हम जाते हैं, भीड़ होने के बाद लोग बहुत ही शालीनता के साथ बिना एक दूसरे को डिस्टर्ब किए हुए चलते हैं गलियों में हम देख सकते हैं। और हाँ इतना है कि गर्मी बहुत है, एक छोटा सा बच्चा भी, छोटे बच्चे के साथ लोग आए हुए हैं, और ये पूरी गली है जहाँ हम एंटर कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए आप जूट के सामान जो भी आप खोल सकते हैं, डेकोरेटिव बैग्स और बैग की पर्स की बहुत सारी विशालता, और भाई साहब जी आराम से सोए हैं वहाँ। हमने देखा कि खास तौर पे ये देखिए हम आगे बढ़ रहे हैं, वहाँ पर रोड के ऊपर मतलब मेन स्ट्रीट है, स्ट्रीट के अंदर काफ़ी कुछ चीज़ उन्होंने डिस्प्ले में लगा रखी है, हम देख सकते हैं। और ये देखिए ये पूरा इमोशन आर्टिफिशियल ज्वेलरी गले की पूरी आप देख सकते हैं, और ये पीला तो ऐसे लग रहा है कि जैसे पूरा पीला ही सावने की पूरी परत लगी हुई है। और इसी तरीके से दोस्तों एक गली में से दूसरी, दूसरी में से तीसरी, जैसे मैंने पहले कहा कि अलग अलग बांस और इससे बना हुआ, जूट से बना हुआ काफ़ी कुछ सामान उन्होंने बाहर लगा रखा है डिस्प्ले में। और ख़ास तौर पे दोस्तों एक बात और यहाँ हमने नोट की है कि यहाँ उदासीनता बहुत है लोगों में, कस्टमर के प्रति उदासीनता, हम उनको बुलाते नहीं तब तक वो हमारी तरफ देखते भी नहीं है, तो ये यहाँ की खास बात हमने देखी है। Thank you.
दोस्तों आज के इस मंथन ट्रैवल्स के एपिसोड में हमारी कोशिश है कि चटुचक मार्केट के बारे में विस्तृत जानकारी आपको मुहैया कराई जाए। अगर आप भी घूमने के शौकीन हैं और वो जानकारी हमारे दर्शक मित्रों से शेयर करना चाहते हैं तो उसे शूट करके नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी आज की कोशिश आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें, लाइक करें और आपके दोस्तों को शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सके और हमारा हौसला बढ़ा सके। अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी हमारी या आपकी कोई नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।